हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर गीतांजलि। आज हम बात करेंगे कि हमें छींक क्यों आती है या फिर स्नीजिंग क्यों होती है। पहले ज़माने में लोग कहते थे कि छींक आना शुभ होता है, कुछ लोग कहते थे अशुभ होता है। जैसे कि अगर कोई घर से अच्छे काम के लिए जा रहा है और अगर उस टाइम किसी को छींक आ जाए तो उसको अशुभ माना जाता है, बुरा माना जाता है। और अगर कोई बाहर की तरफ ऑलरेडी जा रहा है, पीछे से छींक मार दी तो उसको शुभ माना जाता है। तो हर किसी के अलग अलग तरीके थे मानने के। अगर हम बात करें साइंटिफिकली तो छींक क्यों आती है? छींक आने के कई कारण होते हैं। एलर्जी होती है कई लोगों को, उसकी वजह से छींक आती है। छींक में एक्चुअली होता क्या है कि हवा बहुत तेजी के प्रेशर के साथ हमारे नाक और मुंह से बाहर निकलती है, जिसकी वजह से एक साउंड प्रोड्यूस होती है और उसको हम छींक कहते हैं। ये प्रेशर इतना तेज होता है कि हमारी बॉडी में उस टाइम एक कंपन होता है और हमारी आंखें भी बंद हो जाती हैं। और इसकी फ्रीक्वेंसी अराउंड 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से होती है। छींक आने का मेन कारण होता है कि जो हमारे नोज के अंदर म्यूकस होता है, जो झिल्ली होती है, उसकी नर्व्स में किसी कारण से सूजन आ जाना या स्वेलिंग आ जाने की वजह से वहां पर एक टिंगलिंग सेंसेशन टाइप होता है और उसकी वजह से हमें छींक आती है। या फिर हमारी नाक में कुछ ऐसा चला जाता है, मच्छर हो गया या फिर कोई भी ऐसा पार्टिकल या कुछ भी, जिसकी वजह से हमारी बॉडी उसको बाहर निकालने के लिए जो गति इस्तेमाल करती है या जो प्रोसेस इस्तेमाल करती है, उसको छींक कहते हैं। छींक एक रिफ्लेक्स एक्शन है जिसके लिए बॉडी प्रिपेयर नहीं होती पहले से, और वो रिफ्लेक्स एक्शन बॉडी में अपने आप पैदा होता है। अब छींक आने के कई ऐसे कारण भी होते हैं जिसमें लोग अननेचुरल तरीके से छींक लाते हैं ताकि उनकी बॉडी में कुछ हल्कापन महसूस हो सके। आपने नोटिस किया होगा जब भी हमें छींक आती है उसके बाद हमारी सिर हल्का हो जाता है, हमें हल्कापन महसूस होता है। तो अननेचुरल तरीके में आता है, जैसे तंबाकू लेना। ये सब चीजें लोग इसलिए भी इस्तेमाल करते हैं कि उनको छींक आ सके और उनका जो बॉडी में या फिर सिर में जो हैवीनेस है वो कम हो सके, बट इट्स नॉट गुड फॉर हेल्थ। छींक नेचुरली आए तो बेनिफिशियल है। अगर नाक में कुछ टिंगलिंग सेंसेशन हो रही है या फिर कुछ ऐसा खुजली टाइप हो रहा है तो उसको दूर करने के लिए भी हमारी बॉडी में जो रिफ्लेक्स एक्शन पैदा होता है उसको हम छींक कहते हैं। तो आपको पता चल गया कि छींक के कई कारण होते हैं, जैसे कि एलर्जी, और भी बहुत से कारण होते हैं। हमारी नोज में कुछ ऐसा चला जाता है जिसको बाहर करने के लिए हमारी बॉडी को एक प्रोसेस यूज करना पड़ता है जिसको छींक कहते हैं। तो साइंटिफिकली आपको पता चला कि छींक आने के क्या कारण होते हैं।